गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम साइंस बुक पढ़ेंगे। निकालिए बच्चे साइंस बुक। साइंस बुक पेज नंबर 22 है ना, 22 यानी चैप्टर कितना है? चैप्टर 9। चैप्टर 9 ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे? साउंड्स ऑफ एनिमल्स। कुछ जानवर देखो, उनके साउंड्स है ना, जानवर के साउंड्स हम आज पढ़ेंगे। ठीक है। ऑल एनिमल्स हैव ए डिफरेंट साउंड्स। ठीक है। बहुत जितना सारा जीव जंतु है उनका साउंड, उनका आवाज अलग अलग है ना। ये क्या है? डॉग है। डॉग का क्या है? बार्क्स। क्या है? बार्क्स। भौंकना है, भौंकते हैं ना, भौं करते हैं, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? बार्क्स। BARKS बार्क्स। ठीक है। ये क्या है बच्चे? कैट। कैट का क्या है? म्यू। MEWS म्यूज मीन म्याऊ म्याऊ करना। बिल्ली म्याऊ म्याऊ करते हैं ना। डक मीन्स बतख। बतख का क्या? क्वक्स। QUACKS क्वक्स। बतख का बोली होता है। क्या क्या करता है ना, क्या क्या भी लिखना। हाँ, और बतख की बोली क्वक्स। ठीक है। ये क्या है? लॉयन। लॉयन का रोर्स। RORS। रोर्स मीन्स गरजना, हुंकार करता है, चिल्लाता है ना, दहाड़ता है, कुछ भी लिखो। ठीक है। मंकी। मंकी का चैटर्स। CHATTERS चैटर्स मीन्स चिंचिंग की आवाज। चिंचिंग चिंचिंग करता है ना मंकी, बंदर। हर्ष। HRS हर्ष। हर्ष का NEIGHS हिनहिनाता है। इंग्लिश में क्या कहते हैं? निम्स और हिनहिनाता हिंदी में। ठीक है। कोक। कोक मीन्स मुर्गा। कोक मीन्स क्या? मुर्गा। COCK। ये क्या? क्रोच। CROWS कुकड़ों को करता है, कुकड़ों को है ना। ये क्या? मुर्गा कुकड़ों को करता है ना। एलिफेंट। एलिफेंट का ट्रम्पेट। TRUMPT सिंघाड़ना। क्या करता है? सिंघाड़ता है ना। दोबारा देखो, डॉग का बार्क भौंकना। कैट का म्यू म्याऊ म्याऊ करना। डॉग का क्वैक्स कैं के आवाज करना। बतख का बोली लिखना। लॉयन का रोर्स हुंकार करना, गरजना, दहाड़ना। ठीक है। मंकी का चैटर्स चिंचिंग की आवाज। हर्ष का नील हिनहिनाना। कोक का क्रोच कुकड़ू को करना। एलिफेंट का ट्रम्पेट सिंघाड़ना। क्या करना? सिंघाड़ना। देखो इस तरह मैं लिखी हूँ बोर्ड पे, दिख रहा होगा। देखो इसको साइंस वाली कॉपी में आप लोग लिखना। ठीक है। और याद भी करना। देखो डॉग BOG डॉग। डॉग का बार्क्स लिखना, हाइफन लगाना, डॉग हाइफन लगाना, बार्क लिखना, और यहाँ ब्रैकेट में लिखा भौंकना। भौंकना होगा, भौंकना होगा, कुछ भी लिखो आप। ठीक है। कैट का देखो म्यू। कैट लिखना, हाइफन देना, म्यूज लिखना, म्याऊ म्याऊ करना। म्याऊ म्याऊ करता है ना बिल्ली, म्याऊ म्याऊ लिखना। डॉग DUCK डॉग हाइफन देना, क्वैक्स लिखना। CQUACKS क्वैक्स मीन्स बतख की बोली। बतख क्यों क्यों करता है, कैं कैं करता है, कुछ भी लिखना। ठीक है। बतख का बोली होते हैं। लॉयन LION लॉयन हाइफन देना, रोर्स ROARS रोर्स लिखना, उसमें लिखना गरजना या हुंकार करना, कुछ भी लिखो। ठीक है। और दहाड़ना, कुछ भी लिखोगे तो होगा। मंकी MONKEY मंकी का चैटर्स। CHATTERS चैटर्स चिंचिंग की आवाज। ये हर्ष HORS हर्ष का NEIGHS मीन्स हिनहिनाना। क्या करना? हिनहिनाना। ब्रैकेट देना इसमें। ठीक है। और कोक COCK कोक मीन्स क्या है? मुर्गा। है ना। हैन मीन्स मुर्गी, कॉक मीन्स
कुकुड़ का CROWS मीन्स कुकुड़ को करना, ठीक है। एलिफेंट ELEPHANT एलिफेंट का ट्रम्पेट TRUMPET ट्रम्पेट मीन्स चिंघाड़ना, क्या करना, चिंघाड़ना, सिखाड़ता है ना, चिंघाड़ना, ठीक है। देखो डक का बाक, कैट का म्यू, डक का क्वेक्स, लर्न का रोर्स, मंकी का चैटर्स, हॉर्स का नीच, कॉक का क्रोच, एलिफेंट का ट्रम्पेट, ठीक है। उसका हिंदी में साइड में लिखी हूँ, ब्रैकेट में आप लोग लिखना, ठीक है। हिंदी आप लोग को पता होने के लिए, आप लोग समझने के लिए मैंने हिंदी लिख दिया उसका, ठीक है। आए समझ में बच्चे? इस तरह आप लोग जो लिखा हुआ है उसको साइंस वाली कॉपी में लिखना और याद भी करना। जैसे कि पेपर में आएगा डॉग का साउंड क्या है, तुम क्या लिखोगे, बार्क्स, कैट का म्यूज,